हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का टेक विसागा चैनल पे। तो बुलेट अपनी बहुत काफ़ी टाइम से खड़ी हुई है, जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ था तब से ही खड़ी है ये। तो बीच में यूज़ भी इतनी नहीं हुई क्योंकि मेरे पास दूसरी बाइक है पल्सर, तो लोकल में यूज़ हुई। तो बड़े बड़े पेट्रोल टैंक से रिलेटेड और हॉर्न वगैरह से रिलेटेड। तो आज इसको खोलते हैं, इसकी धुलाई वगैरह करते हैं और उसकी सफाई वगैरह करते हैं। तो सीट वगैरह सबसे पहले खोलेंगे हम किसी पेट्रोल टैंक को निकालने के लिए। तो सीट में जो भी ये पाने वगैरह यूज़ होता है आप देख लेना। मैंने तो इसका बोल्ट वगैरह ये अलग लगा रखा है, ये बाहर से जो लगाया था वो नहीं है, दूसरा लगाया था मैंने बाद में। तो आप देखते रहिए, जुड़े रहिए वीडियो पे। क्या मैं किस टाइम क्या खोलता हूँ, किस चीज़ के लिए क्या खोलता हूँ, तो आप देखते रहिए। इससे आपको भी मोटिवेशन और आपको भी एक हेल्प मिलेगी कि हम क्या खोलते हैं किसी चीज़ के लिए। तो अभी फ़िलहाल इसको धोएंगे, इसके टैंक को साफ़ करेंगे। इसके टैंक में अंदर से पेट्रोल सारा मैंने निकाल लिया है। अभी इसमें थोड़ा सा डिटर्जेंट पाउडर और पानी वगैरह भर के इसमें रखेंगे ताकि इसमें से पेट्रोल की जो भी स्मेल वगैरह है सब कुछ ख़त्म हो जाए, ताकि जब भी हम वेल्डिंग इसकी करवाएं या फिर इसको रिपेयर करवाएं तो उसमें आग लगने का खतरा ना रहे।